फ्रेंड्स, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद साहिब कुरैशी। मैं फिर से एक नए वाटरफॉल की ओर जा रहा हूँ जो सागर शहर से करीब 40 to 45 किलोमीटर दूर है, जो हतगढ़ में मौजूद है, जिसे हम हतगढ़ वाटरफॉल के नाम से जानते हैं। आपको हम इस वीडियो के माध्यम से वाटरफॉल का अलग अलग तरीके का नज़ारा दिखाएंगे। तो आपसे गुजारिश है कि आप मेरी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करें। गाइस, तो अब हम हतगढ़ वाटरफॉल पहुंच चुके हैं। सागर के स्थानीय निवासी वर्षा ऋतु में यहाँ छुट्टी के दिन समय बिताने के लिए बड़ी संख्या में जाते हैं। शहर के आसपास ऐसे स्थानों का अभाव होने के कारण यह पिकनिक मनाने का अत्यंत लोकप्रिय स्थान है। यहाँ खाने पीने के लिए भी बहुत कुछ आइटम उपलब्ध है। आप भी यहाँ आएँ और बढ़िया वाटरफॉल का आनंद लें।